डुडुमा जलप्रपात ओडिशार हृदय एक लुक्कायित रत्न। ओडिशा और आंध्र प्रदेश राज्यर सीमार अवस्थित ए मनोरम जलप्रपातटी कोरापुट जिल्लार लमतापुट ब्लॉक रही माछकुंड नदी उपरे रही। कोरापुट सहर ठारू यार दूरत्व प्राय 92 किलोमीटर। डुडुमार सौंदर्य प्रत्येक परिदर्शक को एक रोमांचकर अनुभूति प्रदान करिथाए। एही जलप्रपातर जलधारा प्राय 157 मीटर बा 515 फुट उच्चतारू तलक खसी थाए, जहाँ एक अश्वलांज बा हॉर्सटेल भली दृश्यमान होता है। डुडुमार जल माछकुंड नदी रे जाई मिसी थाए। एही जलप्रपातटी प्रत्येक प्रकृति प्रेमी फोटोग्राफर एवं दुस्साहसिक संधानकारी मानंकु आकर्षित करिथाए। डुडुमा जलप्रपातटी ओडिशार चतुर्थ उच्चतम जलप्रपात होइथिबा बेले देशर 26तम उच्चतम जलप्रपात भावरे विवेचना करा जाए। एहार शक्तिशाली जलराशि और उच्चता प्रत्येक परिदर्शनकारी मनरे एक चमत्कार अभिज्ञता सृष्टि करिथाए। एही अनन्य जलप्रपातटीर चतुर्पार्श्वरे रहिथिबा मनोरम पर्वतमाला एवं एहार घंच जंगल मध्य बास करुथबा बंडा और गदबा आदिम जनजाति मानकर उपस्थिति एक असाधारण शांत वातावरण सृष्टि करिथाए। एठारे बास करुथबा आदिम जनजाति माने सेमानक सांस्कृतिक रीतिनीति सह सेमानकु जड़ित करी बहु कालरू एही अंचलर प्राकृतिक परिवेश को संरक्षण करी रखिचंती। डुडुमा जलप्रपात को परिदर्शन निमंते उपयुक्त समय हेउछि अगस्त मासरू फेब्रुआरी मास। जदिओ अन्य समय रे एठाकु जीवा निमंते कौनसी प्रतिबंधक न थाए, तथापि एही समय रे डुडुमार प्राकृतिक शोभाराजी बा दृश्यपट आकर्षणीय। जलप्रपात रे रहिथिबा संक्षिप्त पथगुड़िक पर्यटक मानंकु आनंद देवा सह स्थानीय प्राकृतिक स्थान गुड़िकर अनुसंधान करने सक्षम करिथाए। डुडुमा जलप्रपातर पाखापाखि बास करुथबा आदिम आदिवासी मानकर ग्रामगुड़िक सेमानक संस्कृति संबंध रे धारणा देइथाए। डुडुमा जलप्रपातर जलधारा माछकुंड नदी रे मिसी एक मनोरम दृश्य सृष्टि करिथाए। एही डुडुमा जलप्रपातरे माछकुंड जल विद्युत प्रकल्प अवस्थित। एहाकु स्थानीय लोक माने मत्स्यकुंड बोली मध्य कहिथांती। परिदर्शक बा पर्यटक माने साधारणतः मौसमी परे डुडुमा जलप्रपात को बुलिबाकु आसिथांती। एहार सौंदर्यपूर्ण वातावरण सेमानकु विमोहित करिथाए। सुरक्षा दृष्टि प्रशासन निर्देशावली पालन करी एही स्थान को उपभोग करिबा उचित।